हाय एवरीवन, यू वाचिंग फॉरएवर फिट डाइट रेसिपीज। तो आज हम सीखने जा रहे हैं बिल्कुल बीट रूट की रोटी, बीट रूट की पूड़ी, बीट रूट की आप कुछ भी बना सकते हैं। इट्स सो हेल्दी, इट इनकरेजेस वेट लॉस, इट हेल्प्स टू लोअर ब्लड प्रेशर, इट हेल्प्स टू लोअर कोलेस्ट्रॉल, इट प्रिवेंट्स फ्रॉम डायबिटीज़। आँखों के लिए बहुत अच्छा है, जितना खूबसूरत ये लाल लाल है उतनी सुंदर हमारी आँखें हो जाती हैं। इम्यूनिटी को बूस्ट अप करना है तो ये ज़रूर खाएं। तो अब हम जानने जा रहे हैं बीट रूट बीट आटा। मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा, देसी आटा का प्रोडक्ट है ये। और यहाँ मैंने इतना ले रखा है अपना बीट रूट का आटा। आप चाहें तो नॉर्मल आटा ले सकते हैं, बट अगर हम इसका आटा लेते हैं तो ये ज़्यादा विटामिन्स एंड मिनरल्स हमको ज़्यादा थोक भाव में मिल जाएंगे, जिससे आपको ज़्यादा वेट लॉस हो सकता है, इंच लॉस हो सकता है, एनर्जेटिक आप रहेंगे, हर वक्त महसूस करेंगे कि आपके अंदर कहाँ से एनर्जी आ गई है। मैंने लिया है अपना ये व्हीट का आटा, आप इसमें बनाना का आटा भी मिला सकते हैं। अब मैं क्या करती हूँ, चुकंदर में थोड़ा सा पानी डालूंगी। पानी को इसको हम घोल लेंगे, इसका जूस तैयार कर लेंगे। इस जूस से मैं अपना आटे को गूंथती जाऊंगी। ये हमने अपना लिया है चुकंदर, बीटरूट, एंड इसका मैं जो जूस है उसको मैं अपने आटे में डाल रही हूँ। और बस ये हमारा आटा इससे तैयार हो जाएगा। अब मैं इसको गूंद लूँगी, थोड़ा सा नमक डालेंगे। तब तक आप मुझे वेबसाइट के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं www.foreverfitdeepika.com। यहाँ मैंने डाला नमक। अब बस मैं बढ़िया सा आटा गूंद लूँगी। ये बहुत ही हेल्दी है, हर कोई चाहता है बीट रूट खाना, बट रोटी और सब्जी खाना कौन चाहेगा, है ना? हम यही सोचते हैं ना। बट अगर हम इसको खाएंगे तो हमारे जो पेन होता है, मसल पेन जो होता है, बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा हैं जो हमारे हार्ट के लिए अच्छे हैं, कोलेस्ट्रॉल के लिए अच्छा है, बीपी के लिए अच्छा है। यहाँ मैंने लिया है अपना कोकोनट ऑयल। आप इससे थोड़ा सा कोकोनट ऑयल डालें, देसी घी डालें, ऑलिव ऑयल डालें, जो भी तेल डालना है उसको डालें और फटाफट से अपना आटा गूंद लें। इसलिए मैंने डाला है कि आटा काफ़ी देर चल जाएगा, क्योंकि इतना अकेले आटा तो मैं भाई नहीं खाने वाली हूँ। पतली पतली रोटियाँ खाने वालों में से हूँ, तो इतना तो हम नहीं खाएंगे, इसीलिए मैंने थोड़ा सा अपना ये तेल डाल दिया है। बस ये हमारा आटा तैयार हो गया है। आप चाहें तो उसकी रोटी बनाएं, आप चाहें तो पूड़ी बनाएं। सिंपल जैसे हमारी रोटियाँ बनती हैं वैसे ही बनता है। ये हमारे ब्लड को क्लीन करता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है, एंटी कैंसर है, हील्स एक्ने की प्रॉब्लम्स को दूर करता है, पिंपल्स की प्रॉब्लम को दूर करता है। इट ऑल्सो कंटेन्स सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन एंड फॉस्फोरस। इट ऑल्सो कंटेन्स विटामिन ए, सी। बाप रे, इतने सारे बेनिफिट्स एक साथ हों तो ज़रूर खानी चाहिए ये बीट रूट आटा रोटी एंड पूड़ी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बिल्कुल, एक रोटी की टेक्निक भी मैं बता देती हूँ। ये मैंने रुमाली रोटी भी उसी आटे से बना रखी है, और इसको आप उल्टा तवा करके जैसे रुमाली रोटी बनती है वैसे ही बनाइए, और जस्ट अपना ये रोटी सिंपल फॉर्म में बन जाएगी। मैं पीछे आराम से इसको सेक रही हूँ। आप इसे किसी भी सहायता से आप इसको रोल कर सकते हैं, आप उसको पूड़ी में लपेटिए, आप जैसे चाहें इसको कर सकते हैं। अब मैं इस रुमाली रोटी के अंदर डाल देती हूँ कबाब। आप चाहें इसमें फ्रैंकी बनाएं, इसके साथ आप चाहें तो इसमें हरी सब्जियां डाल दें। यहाँ मैंने हरा भरा कबाब यूज़ कर रखा है। कुछ भी बना सकते हैं, हेल्दी रेसिपी बनाना आपके हाथ में है। कैसे अपनी फैमिली को फिट कर सकते हैं, कैसे अपनी फैमिली को और खूबसूरत बना सकते हैं, कैसे हेल्दी चीज़ें खा सकते हैं। हेल्दी प्लान्स के लिए कॉन्टैक्ट जरूर करिएगा मेरी वेबसाइट के जरिए www.foreverfitdeepika.com। वाओ, इट्स सो यमी। वाओ, ऑसम लग रहा है, मन कर रहा है बस झट से उठा के खा लिया जाए। बिल्कुल बना सकते हैं घर में। ये आसान सी लाल रोटी, बीट रूट रोटी से बनाया है मैंने ये स्नैक्स। आप इसको ट्राई करें, आप इसको पूरी के साथ खाएं, आप सब्जी के साथ खाएं, आप इसको रोटी के साथ खाएं, आप इसकी मूली की रोटी बना सकते हैं, आप इसी के साथ गोभी की रोटी बना सकते हैं, आप स्टफ़ कर सकते हैं पनीर, आप स्टफ़ कर सकते हैं इसके अंदर गाजर, मशरूम, बीन्स, कैप्सिकम, ब्रोकली, बहुत सारी हरी सब्जियां हमारे विंटर्स में आती हैं। इसका इस्तेमाल करें और लुफ्त उठाएं, वेट कम करें, हेल्थ इश्यूज़ को बिल्कुल डाउन करें। एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। शेयर करते रहिए और मुझे फॉलो करिए मेरे फेसबुक पेज पे, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करिए। थैंक यू सो मच।